এক্স্যাক্টলি। আজকে আমাদের যিনি স্পেশাল গেস্ট, তিনি আমার কাছে ভগবান। আজকের যিনি স্পেশাল গেস্ট, তিনি একজন কনসালটেন্টকে কি করে ক্রাউন ডায়মন্ড ডিরেক্টর এই টাইটেলে নিয়ে যাওয়া যায়, যার হাত ধরে আমি শিখেছি যে কি করে একজন কনসালটেন্ট থেকে কি করে ক্রাউন ডায়মন্ড ডিরেক্টর হওয়া যায়। আমি শিখেছি কিভাবে কঠিন লড়াই থেকে একটা এক্সেপশনাল লাইফে লিড করা যায়। তো ফ্রেন্ডস, আজকে আমি প্রিভিলেজ আমার মেন্টার, আমার গুরু, যিনি আমার পাথ ফাইন্ডার, এই রকম একজন মানুষকে আজকে আমাদের মধ্যেখানে পেয়েছি। তিনি নান আদার দ্যান দ্য ওয়েস্ট বেঙ্গল ফার্স্ট জিবিডি, ওয়ান শিয়ার আজাদি ক্লাব মেম্বার, সমীর মোদি আজাদি ক্লাব মেম্বার, এবং আমাদেরকে উনি দেখিয়েছেন যে লাক্সারিয়াস কার দ্যাট ইজ মার্সিডিজ বেঞ্জ চড়া যেতে পারে। তো এই রকম একজন আমার মেন্টার, আমার গুরুকে আজ আমি পেয়েছি, এবং আমাদের এই লড়াইয়ের জন্যে উনি আজকে কিছু আমাদেরকে ভ্যালু অ্যাড করবে। তো স্যার, আপনাকে প্রথমত ওয়েলকাম আজকের এই প্রোগ্রামের জন্যে, বিকজ আজকে আমি যেখানে পৌঁছেছি অনলি বিকজ অফ, এখানে সবটাই আপনার কৃতিত্ব। আমি শুধু আপনি যা বলে গেছেন সেইটুকু শুধু শুনে গেছি। তো স্যার, স্ক্রিন ইজ ওভার টু ইউ, প্রণাম নেবেন স্যার। থ্যাংক ইউ সো মাচ চন্দন চ্যাটার্জি। দোস্ত, মে তো হিন্দি মে আপসে বাত করুঙ্গা, তো মে দিল সে বাত কর পাউঙ্গা, চলেগা তো চন্দন জি? আপসে দিল মে একদম একদম স্যার, দিল সে বাতাইয়ে স্যার। হ্যাঁ, তো চন্দন জি, সবসে পহলে থ্যাংক ইউ, আপনি মেরে কো আপকে ইতনে স্পেশাল টিম মে ইনভাইট কিয়া, খুব ভালো লাগছে, খুব ভালো লাগছে। আমি সামনে দেখতে পাচ্ছি দিব্যেন্দু দাস সিমাদি বঠে বসে আছেন, আপনার স্টার লিডার্স, ঠিক আছে, এন্ড পুরো টিম কো বধাই হো, কনগ্রাচুলেশনস। এন্ড मैं आप लोगों को बताऊं, आपकी जो अपलाइन है मिस्टर चंदन चैटर्जी, मैं उनको पिछले 5 साल से जानता हूं, ऑलमोस्ट 5 इयर्स, एंड जो स्ट्रगल, जो फाइट मिस्टर चंदन चैटर्जी ने किया वो जानते हैं और मैं जानता हूं, और जो उनका एटीट्यूड था, एटीट्यूड, और वो एटीट्यूड ही उनको आज क्राउन डायमंड डायरेक्टर बना दिया, कल उनको रॉयल ब्लैक डायमंड डायरेक्टर और ग्लोबल ब्लैक डायमंड डायरेक्टर बना देगा, और अभी वो 4.5-4 लाख रुपए कमा रहे हैं, जल्दी जल्दी वो 10 लाख आने की 1 करोड़ रुपए में पहुंच जाएंगे। चंदन जी, मैं जब आपके बारे में बात करता हूं तो हर अपलाइन आप जैसा पार्टनर डाउनलाइन लीडर खोज रहा होता है। अगर मुझे आप जैसे 2 और लीडर मिल जाए तो शायद मैं 2 और क्राउन रेडी कर सकूं। मेरे हाथ में नहीं है, आपके हाथ में है। मेरे हाथ में मे भी है 10%, आपके हाथ में 90%। 90% यू हैव वर्कड हार्ड, आपने बहुत काम किया है चंदन जी, साइलेंटली काम किया है, हल्ला कम किया, काम ज्यादा किया, हाँ, और अपलाइन को रिस्पेक्ट किया, बहुत बड़ा बात है, अपलाइन से कंसल्ट किया, बहुत बड़ा बात है। क्या होता है ना, लोग एक टू ग्रो करार पूरे पूरा भावे कि ना हम सब जाने की चीज हमें कर दू, आपने निश्चय जेने गए थे, लेकिन उसके बावजूद भी जब आप जितना टीचेबल कोचेबल बने रहते हैं ना, you come to know more and more and better today. aaj mere great upline Dr. Philip Singh and Nina madam, kya bolu, wo mere liye god hai chandan ji, matlab unka itna bada support hai mere liye, upline nahi hai to mera koi value nahi, my entire success, my entire achievement, aaj main bada ho gaya lekin mere ko rasta kisne dikhaya, guide kisne kiya, aaj even today jokhon ami problem face korchi amar kache ektai call hoy Dr. Philip Singh, मेरे को प्रॉब्लम आता है मेरा अगला कॉल डॉक्टर फिलिप सिंह को जाता है, फिलिप सर बताइए क्या की करते हो, अभी बोलो जाइयो। चंदन जी, हम सब लोग प्रिविलेज्ड हैं, हमारा दारुण टीम, हमारा टीम एमएमए है, हम लोग हमारा मिलेनियर्स एकेडमी, और आपकी टीम में ऑलरेडी मिलेनियर्स बनना स्टार्ट हो गया है, मैं सारे मिलेनियर्स को दिल से बधाई और कंग्रेचुलेशंस मिलेनियर्स एंड कार अचीवर्स, और आई एक्सपेक्ट कि 21 खत्म होते होते हमरा आरो कुछ मिलेना के पाबो की चंदन दा, आरो लोग पाबो तो एकदम पाबो सर, एकदम पाबो, राइट। तो 1 लाख रुपया पर मंथ को अपना लाइफ का गोल बना लीजिए, 1 लाख के बिना गाड़ी नहीं चलने वाला है। देखो अपनी, मैं हिंदी में बोलता हूँ, सॉरी, मैं, आप सोच सकते हैं अरे हम नया है, नोतुन अची, আমার ইনকাম 500, 1000, 2000 টাকা আছে,
मैं 1 लाख कैसे सोचूंगा? मैं बोलूंगा सोचने में पैसा नहीं लगता है। 1 लाख, 1 लाख नहीं तो क्या 5 हजार सोचोगे, 10 हजार सोचोगे? अरे सोचना है तो बड़ा सोचो। मैंने एक चीज सीखा लाइफ में, जब मेरा नेटवर्क इनकम 1 लाख था, मैं उस समय 10 लाख रुपए प्लान कर रहा था, 10 लाख चाहिए, ठीक है ना, टाइम लगेगा लेकिन फिर 10 लाख आएगा। हम लोग बराबर सुनते हैं बड़े बड़े लीडर से, बड़े बड़े मोटिवेटर स्पीकर से, आदमी उतना ही कमाता है जितना वो सोचने सकता है। अच्छा आप सोच भी लेंगे ना, एक कथा बोलबो, अपनी बिलीव ही कर ना हमारा होगा, लोग बिलीव ही नहीं करता है मुझसे होगा। चंदन जी मैं आपको बताता हूँ, आपने जब मोदी के ज्वाइन किया था और काम स्टार्ट किया था, आपने कुछ मैंने काम किया था और आपसे काम नहीं हुआ था और आपका बिलीव लेवल भी डाउन हो गया था, राइट? और जैसे आप और हम जानते हैं, हम लोग दोबारा बैठ के बात किया, उस समय आपके कुछ अप्लाइंस भी नहीं थे सिस्टम में, हम लोगों ने बैठ के बात किया, कुछ नहीं किया चंदन जी, आपके अंदर खाली उस दिन बिलीफ आ गया, कुछ नहीं हुआ, ठीक है। 1 लाख का स्ट्रक्चर बताया मैंने आपको, 1 लाख का गोल बताया, आज भी जो आज बता रहा हूं आप लोग को उस दिन भी बताया, 1 लाख रुपया, ठीक है। उनको उस दिन ये बिलीव आ गया कि हम 1 लाख कमाएंगे, और बिलीव आ गया तो चंदन चटर्जी ने पूरा ताकत लगा दिया, भागना चालू कर दिया, सब कुछ करना चालू कर दिया। टाइम लगा उनको, उनको 1 लाख रुपया एक दिन में नहीं आया, मेरे ख्याल उनको मिनिमम 1.5-2 साल लग गया होगा पहला 1 लाख कमाने में, मिनिमम 2 साल लग गया होगा पहला 1 लाख कमाने में, और उसके बाद तो 2 साल में 1 लाख का 4 लाख और 5 लाख मिल जाएगा। तो मैं आप लोगों को बोलूंगा आज एक बात कि आप मोदी केयर का बिजनेस स्टार्ट किया है, सबसे पहले अपने आप को बोलो 1 लाख रुपया महीना मैं कमाऊंगा, मैं कमाऊंगी, हम इनकम करबो, करते ही होबे, आई मस्ट डू। कैसे होगा ओटा वो सिखाओ मेरे को, आप भी सीखिए, आप अपलाइन से ही बोलिए और खुद भी दिमाग लगाइए। दिमाग में 1 लाख से नीचे का गोल मत बनाइएगा, नंबर वन। नंबर टू, बिलीफ तो आपको ब्रेन को देना पड़ेगा कि मेरा 1 लाख रुपया महीना होगा, क्योंकि अगर आप टाइम देने को तैयार हो, आप कमिट होके काम करने को तैयार हो, 1 लाख रुपया आता है। लेकिन लोग क्या ना विश्वास नहीं करते हैं चंदन जी, एक प्रॉब्लम है, लोग ज्वाइन कर लिया, 6 महीना भी हो गया, 1 साल भी हो गया, वो बिलीव करे ना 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 होवे ना सर, मैं जाना हमार होवे ना, आपने ठीक ही, वो क्या बोलेगा, मेरे को गलत ही बोलेगा, आपने ठीक ही बोलचे, आप ही जाने ना हमार की बॉडी सिचुएशन, आप ही जाने ना हमार की सिस्टम आज, अभी हम लोग बुझाते पारबो ना, हमार होते ही पारे ना। और आदमी ये सोच के उसका जो होने का चांस होता है उसको पूरा जीरो कर देता है। आप सोचिए ना, अच्छा आपने नाम सुना होगा सचिन तेंदुलकर का, ठीक है चंदन, में आवाज खोल ले भाई, तुम कम से कम अपना चंदन था, एकदम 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 सर, मुझे आपका थोड़ा सपोर्ट चाहिए, तो एकदम सर। तो सचिन का नाम तो सब लोग सुना होगा चंदन जटे जी, एकदम। आप सोचिए सचिन जब क्रिकेट ज्वाइन किया, उसको बिलीव था कि उसका क्रिकेट खेल के लाइफ बन जाएगा, कि बिलीव नहीं था? बिलीव था 100% सर, 99 था कि 100 था? 100 था, मे बी 200 होगा। हाँ, उसको ये भी मालूम था कि यहां बनेगा, नंबर वन, दूसरा मेरे को बनाना है, और तीसरा मेरे को मेरा कोच का बात मानना पड़ेगा, चौथा मैं सारा प्रैक्टिस करूंगा, और पांचवा जब तक जीत नहीं जाऊंगा यहां से छोड़ के नहीं जाऊंगा, या सारी जिंदगी क्रिकेट खेलूंगा। अगर सचिन ये बोलता, अच्छा मैं 2 साल क्रिकेट खेलूंगा, ट्राई करूंगा, नहीं तो फिर मैं फुटबॉल में चला जाऊंगा, तो होता नहीं सर। लेकिन हम लोग का तो वही हो रहा होता है, अच्छा अभी देखी 6 मास 12 मास देखी, अरे देखी की देखी, देख ले आज के छेड़ दिन। यदि आप बोले ना देखी, तब तो आगे देखा ही है, उसके बाद आई, आगे देखे नहीं। तो देखिए, शादी करने के, आप लड़की को शादी करने के बाद में देखता है कि शादी करने के पहले देखता है लड़की लड़का को? तो देखा देखी होता ना, देखा देखी, हाँ, देखी एक टुक ये देखी, तो वो शादी के बाद नहीं होता देखी, वो शादी के पहले होता है देखी एक टुक। लड़का भी लड़की को देखता है, लड़का भी लड़की को देखता है, लड़की भी लड़का को देखता है, फैमिली भी देखता है, और जितना भी छानबीन है वो करता है। देखिए, अगर अरेंज मैरिज है तो दोनों फैमिली लोग
मालूम करता है फैमिली बैकग्राउंड कैसा है, लड़का क्या काम करता है, लड़की कितना पढ़ा लिखा है, राइट, वो सारा जानकारी करता है। जब कॉन्फिडेंट होता है उसके बाद शादी होता है। जब कोई सोचे अच्छा आप शादी कर देते, उसके बाद देख लेना तुम लोग चलेगा कि नहीं चलेगा। लेकिन मोदी का तो ऐसे ही हो रहा है भाई, मोदी का नेटवर्क मार्केटिंग लोग ऐसे ही करता है, अरे ज्वाइनिंग में टाका तो लग चे ना, ज्वाइनिंग करो ना, अरे और ऑफलाइन भी ऐसे होता है, अरे टाका ना चे तो ज्वाइन कर ना, तारे देख भी। आपको बताऊं चंदन जी मैं क्या बोलता हूँ, कोई बोलता है ना मेरे को दादा बिजनेस है ज्वाइन करना है, मैंने कहा काहे ज्वाइन करना है, तो देखिए मैं उसका इंटरव्यू लेता हूँ पहले, तो काहे ज्वाइन करना है, अच्छा ज्वाइन करना है बिजनेस पता है आपको, आइए पहले तो बिजनेस प्रेजेंटेशन में आइए, मैं ज्वाइन नहीं करा था, छोड़ के चला जाए, लेकिन ज्वाइन करेगा तो सॉलिड होके ज्वाइन करेगा, समझ के ज्वाइन करेगा। आप समझे, हम लोग थोड़ा बैकफुट खेल रहे होते हैं लाइफ में, और लाइफ में क्रिकेट में छक्का मारने के लिए फ्रंट फुट में आना पड़ता है, तो फ्रंट फुट पे आके खेलिए, फ्रंट फुट पे, ठीक है। तो देखिए मैं आपको बोलूं, ये एकदम रियलिटी है कि डायरेक्ट सेलिंग में, मैं एक देखिए बिजनेसमैन, मैं 35 साल से 1986 से बिजनेस कर रहा हूँ। कितना साल हो गया चंदन भाई, 86 से अभी तक ज्यादा हो गया, 14 और 21 35 years 35 साल से बिजनेस कर रहा हूँ, बिजनेस फैमिली में पैदा हुआ, कम से कम 20 बिजनेस ट्राई भी किया, मेरे दोस्त लोग भी बिजनेस करते हैं, और सब कुछ देखने के बाद मैं आपको बताता हूँ मोदी केयर से बढ़िया बिजनेस अभी इंडिया में है ही नहीं। जो बिजनेस कर भी रहा है बेचारा, पैसा भी लगा रहा है, रिस्क भी ले रहा है, उधार भी ले रहा है, बैंक से लोन भी ले रहा है, सुबह से रात तक खून भी जला रहा है, 4 टैबलेट भी खा रहा है, ब्लड प्रेशर हाई भी कर रहा है, उसका डायबिटीज भी हो गया, और उसके बाद भी टेंशन भी। आपको चाहिए ऐसा बिजनेस? नहीं सर। आपका कि आपको डेली 2 गोली खाना पड़े ब्लड प्रेशर का, 4 गोली खाना पड़े डायबिटीज का, हाँ, उसके बाद जॉइंट में भी पेन है, ब्रेन में भी पेन है, और घर में भी पेन है। दैट इज द हालत। रेयर बिजनेस पीपल है जहां पे सब स्मूथ चल रहा है, रेयर। और जो नौकरी कर रहा है, अच्छा नौकरी को हिंदी में क्या बोलते हैं, नौकर, और नौकर से निकला नौकरी, एकदम सर। तो नौकर तो मालिक नहीं बन सकता है, नौकर तो नौकर ही है, एकदम सर। इसका तो मालिक है, हो सकता है कोई बड़ा नौकर है, कोई छोटा नौकर है, किसी नौकर का सैलरी बड़ा है, किसी नौकर का सैलरी छोटा है। अच्छा नौकर बन के क्या आप करोड़पति बन पाएंगे? देखो मैं छोटा नहीं कर रहा, जॉब इज इम्पोर्टेंट इन लाइफ। अगर आप नौकरी कर रहे हैं, जॉब कर रहे हैं, सर्विस कर रहे हैं, उसको भी, उसका भी वैल्यू है, लेकिन आप ध्यान रखिए, आप कभी भी मालिक बनने का सोचिए, ओनर बनने का सोचिए, बिजनेस ओनर बनने का सोचिए। आप भी सोचिए कि मैं भी 10 आदमी का लाइफ को चेंज कर सकता हूँ, मैं भी 10 आदमी को मेरे साथ बिजनेस में चालू करा के उसको लाखपति बना सकता हूं, मैं भी लोग का लाइफ बदल सकता हूं। नेटवर्क मार्केटिंग ऐसा गेम है जहां पे आप, देखिए चंदन जी आपकी टीम में आपके थ्रू कितना लोग आपका हाथ पकड़ के आया है, ठीक है, कोई 10,000 कमा रहा है, कोई 25,000 कमा रहा है, आपका टीम में 1,00,000 कमाने वाला है, दो नाम तो मैं जानते हूँ, काफी सारा है सर, दिव्यु सिमित है, और कौन कौन नाम बताइए तो, शुभेंदु है, यहाँ पे अभी 2 ही है, यहाँ 2 ही है, और बाकी आपका बड़ा लाइन में तो बहुत सारा है, बहुत सारा है। राजा साहब को आप ही ने बनाया, आप ही उसको टर्न के लाया था, हु नोस आई नो, आप राजा साहब को पकड़ लाए, आज उसका लाइफ बन गया। तो चंदन जी आपने बहुत लोग का लाइफ चेंज कर दिया, वो लोग दिल से आपको दुआ देता है, दिल से, चंदन दा थैंक यू, चंदन दा तुम्हें बाची दे चामा के, तुम ही ना बोले हमी की कुर्ता, मैं बोलता हूँ फिलिप सर थैंक यू, मैम अमर की हो तो हमारे संजय बगरिया आज के अमर जी नाम उच्चे क्या होता, मेरा क्या होता। तो समझिए आपके पास सोचिए कितना पावरफुल सिस्टम है कि आप यहाँ पर खुद तो लाखपति से ज्यादा बन जाएंगे, आप कितना लोग का लाइफ चेंज कर दीजिए, राइट। यहाँ पे दिव्येंदु दास सीमा जी बैठी हैं, उनको क्या मालूम था कि वो 1,00,000 रुपए इतना जल्दी कमा लेंगे? जब वो ज्वाइन किए थे मैं बताऊ उनको बिलीव भी नहीं था कि 1,00,000 कमा लेंगे जिस दिन ज्वाइन किया था। लेकिन जैसे ही सिस्टम में आया, कमिटमेंट पे आया, अपलाइन का बात सुना,
सिस्टम को फॉलो किया, लगा रहा, ठीक है ना। पंजाब में से कितने लोग, थोड़ा डरा दूं आप लोग को, डरोगे तो नहीं चंदन दा, थोड़ा डरना मत था, मैं जो बोल रहा हूँ सोच के बोल रहा हूँ। यहाँ पे अभी 165 लोग है, वाह क्या जबरदस्त बिल्डअप है, तालियां, जबरदस्त चंदन जी, थैंक यू सर, जबरदस्त बिल्डअप, ग्रेट लीडरशिप, वंडरफुल लीडरशिप आपका। आप में से कोई लोग सोचता है कि आप करोड़पति बनने जा रहे हैं मोदी के, क्या ब्रेन में इतना जगह है सोचने का कि आई विल बिकम करोड़पति इन 5 ईयर टाइम एटलीस्ट? अच्छा चैट में कोई सोच बोल सकता है, झूठा ही बोलो ना यार कि हम ही कोटिपति हो, बोलो लाखपति बोले यार कुछ नहीं, कोटिपति लिखिए, करोड़पति, थोड़ा लिखने में भी थोड़ा हाथ कांपेगा आपका, वाह वाह 1000 टका आश्चर्य ना, करोड़ टकर कथा बोलते इटाई है बॉस, नेटर मार्ट का यही जादू है, जेब खाली है, मर्सिडीज का सोचता है सपना, कुछ नहीं है, सोचता है आइलैंड खरीद लेंगे, हेलीकॉप्टर खरीद लेंगे। और बता दूं मैक्सिमम हेलीकॉप्टर नेटवर्कर ही खरीदा है दुनिया, ठीक है। अधूरी गांगुली, प्रदीप भौमिक, तनुष्का, चंदा, रिक्की, यस सर, 1 करोड़, SC लिखो यार, SC तो शॉर्ट फॉर्म में, पता नहीं, शर्मिष्ठा, प्रदीप कुमार घोष, यार करोड़ रुपए भी सोचो, मैं कोई हर्जा नहीं है, जितना बड़ा सोचते हो ना उतना आपका ब्रेन का कैपेसिटी भर जाता है। देखो चंदन दा, आपने अगर मेरा सुना होगा, मैंने अभी अनाउंस कर रखा है मेरे को 5 साल में 100 करोड़ का वेल्थ क्रिएट करना है, 100 करोड़ एकदम। 100 करोड़ कितने होते हैं, 100 करोड़। अभी जब ब्रेन में 100 करोड़ का वेल्थ चल रहा है, ट्रस्ट मी, अपनी कथा, अपने कथा बोलती, इवन गॉड इज हेल्पिंग मी अकॉर्डिंगली, और वो लोग चले आसछे, और कोनो अन्य लाइन थेके टाका चले आसछे, प्रॉपर्टी हो जाच्छे, ए हो जाच्छे, ओ हो जाच्छे, लग रहा है कल 100 करोड़ मुने चो हो जावे। जब मैंने 100 करोड़ बोला था, आमा तो जामी जानी नक्की करे खबर, आई डोंट नो, लेकिन क्या बोला, 100 करोड़ करते हो, चलो ना, अरे लगाया गोल तो चलो सर। 2019 में अपने स्टेज में बताया था, 2019 में बता दिया था स्टेज में बताया था सर। अरे बाबा आपने पकड़ लिया मेरे को, अब तो घर में राइटिंग में बता रहा हूँ मैं। देखो ब्रेन में जब 100 करोड़ का बोलते ना, कीड़ा घुस गया ना, मच्छर घुस गया, 100 करोड़ करते हो अबे। अब भगवान को भी प्रे करते, भगवान 100 करोड़ मुझे हेल्प करो करने में, तो क्या होता है, पूरा पूरा चक्का आपका ना नेचर का चलना शुरू हो जाता है। आई एम ऑलरेडी सीइंग, अभी देखो मैं 6 महीने से जोर से बोल रहा हूँ, 1 साल से मैं थोड़ा स्ट्रांगली इसको बोला, लास्ट ईयर से लॉकडाउन में, तो मेरा 1 साल में जबरदस्त ग्रोथ आना स्टार्ट हो गया, मेरा वेल्थ क्रिएशन स्टार्ट हो गया, मैं जो काम कर रहा हूँ वहां पे पैसा आना शुरू हो जाता है, आई कैन सी 100 करोड़, मुझे लग रहा है भाई जावे होते हो। अरे 100 करोड़ नहीं हुआ, 99 करोड़ हुआ तो क्या फर्क पड़ता है, अरे 100 करोड़ बोला और 99 करोड़ हुआ या 95 करोड़ हुआ तो हुआ था 95 करोड़, एकदम सर, उसके बाद हो जाएगा 100 करोड़। तो मैं आप लोगों को बोलूंगा, मेरे दोस्त, मोदी केयर में, टीम एमएमए में, चंदन चटर्जी का लीडरशिप में बड़ा सोचो, ठीक है। 1 लाख तो आपका बेसिक है, 1 लाख नहीं कमाएंगे तो कोई वैल्यू नहीं, ठीक है। 1 करोड़ का भी प्लान कर सकते हो। देखिए एक बार एक सर्वे किया गया, जितने भी टॉप लीडर्स थे नेटवर्क मार्केटिंग के, डिफरेंट डिफरेंट कंपनीज के, तो सर्वे ने हर कंपनी के टॉप लीडर जाकर उसका इंटरव्यू लिया, कम से कम 15-20 टॉप नेटवर्क कंपनीज का, ठीक है। और सबका इंटरव्यू के बाद उसको एक चीज देखा कि वो टॉप में क्यों गया, आपको पता है वो आदमी टॉप में क्यों गया, उसने सारे लीडर्स का स्टडी किया, सब में एक बात कॉमन निकला, एक्टा जिनिस सेम छिलो। कोई चंदन साहब बोल सकते हैं क्या हो सकता है, कोई गैस आपको, मैं तो आपसे बातचीत करने हुआ यार, ट्रेनिंग नहीं कर रहा, बातचीत कर रहा। चंदन दा मेरे को फर्स्ट डे बुलाया तो आज की तो कथा बोलते हो, चंदन दा सब लीडर में एक चीज कॉमन था, उसका ड्रीम ज्यादा, हाँ ड्रीम बड़ा था, उसका ड्रीम बड़ा था। ये ड्रीम तो बहुत लोग का बड़ा है अच्छा मैं बताता हूँ, वो सब लोग अपनी कंपनी में मिनिमम 10 इयर्स से काम कर रहे थे, 10 साल एक ही कंपनी में लगे हुए थे। वाह, तो 10 साल के बाद, लगने के बाद, 10 साल काम करने के बाद आपको बड़ा पैसा आता है, छोटा पैसा तो आज भी आ जाएगा, मोटा मोटी चले आज पे
बड़ा पैसा, बड़ा टाइटल, बड़ा गोल, मेरे को 24 साल हो गए हैं बॉस नेटवर्क करते, आज आप मेरे को सक्सेस में देख रहे हो, 24 साल अप डाउन अप डाउन अप डाउन करते करते रास्ते में आए, ठीक है। और आप लोग के लिए तो देखिए, जो लोग अभी करंट जनरेशन का लीडर हो गया उसके लिए तो बहुत इजी हो गया ऑनलाइन। देखिए आपको बताऊं, आज अगर आप लोग को 1 लाख कमाना है या 10,000 कमाना है, 1 लाख कमाना है, कार अचीवर बनना है, आगे करोड़पति बनना है, सबसे पहले अपने घर का नेट कनेक्शन चेंज कर लो, सबसे अच्छा वाईफाई खरीद लो, वरना भूल जाओ बिजनेस। लोग बोले दादा हमारे नेट चलते ना, की करबो, कैमरा ऑन होच्छे ना, वो होच्छे ना, दादा ताले अपनी एलिजिबल ही नहीं टाका इनकम करा जाए, तो आपकी चाकरी करूं ताले की, जार नेट ऑन होच्छे तार का चाकरी करूं, वो अगर नेट चलते तार का चीज काज करूं, क्या आप नेट कनेक्शन नहीं ले सकते आज इंडिया में बैठ के? गांव गांव में, गली गली में वाईफाई कनेक्शन है, 300-400 रुपए में मिल जाता है, 500 रुपए ज्यादा खर्चा नहीं होगा। सबसे पहले जाके अपना नेट कनेक्शन में पैसा लगाइए, नंबर वन। नंबर टू, अपना जूम को सीखिए। अगर आपने जितने लोग बोलते ना डेमो किट बनाइए, अभी डेमो किट मत बनाइए, पहले अपना नेट कनेक्शन बनाइए और फिर अपना जूम को सीखिए, उसके बाद डेमो किट बनाइए, उसके बाद मीटिंग में आइए। अगर ये नहीं करेंगे तो भूल जाइए बिजनेस। आप सोचिए, आप अभी लोग बोलते हैं दादा लॉकडाउन अच्छे बोले बिजनेस होच्चे ना कम होच्चे, गलत बोलते हैं। लॉकडाउन खुल जाएगा, लगेगा खुलेगा, लगेगा खुलेगा, ऑनलाइन सारा जिंदगी चलेगा। अभी हम लोग को, अभी मोदी करके लीडर्स को ना जैकपॉट हाथ में लग गया, बोलते ना जैकपॉट, खून लग गया मुंह में, मतलब आप सोचिए अपने लैपटॉप में बैठ के आई कैन डू प्रोस्पेक्टिंग, आई कैन डू 1-to-1 मीटिंग, आई कैन डू प्रोडक्ट ट्रेनिंग, आई कैन डू अ लीडर्स वर्कशॉप, आई कैन डू अ बिजनेस अपॉर्चुनिटी मीटिंग, I can do a seminar, I can do for Calcutta, I can do for Bombay, I can do for Delhi, I can do for Madras, I can do for India, I can do for world. আমি কোথায় কোথায় গিয়ে করব বলুন তো? আর কোথায় কেন যাব? যাব জানেন কেন? শুধু চা খেতে যাব, আড্ডা মারতে যাব, কাজ করতে যাব না। अगर मैं बाहर जाऊंगा चंदन दा आपके साथ, मीटिंग करने नहीं जाऊंगा, अड्डा मारने जाऊंगा, ठीक है? আমরা আড্ডাও মারতে পারি জুমে, জানেন, এর সঙ্গে চা খেতে পারি না, এক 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 সঙ্গে চা তুমি বাড়িতে খাবে, আমি আমার বাড়িতে খাবো, এরকম হয়ে গেছে। ট্রাস্ট মি মেরে দোস্তো, চন্দনজি লোক কো সাফ সাফ বতা দিজিয়ে, মে সাফ সাফ বতা রহা হুঁ, আগর আপনে জুম মিটিং নেই সিখা, আপ বোলেন আমি জানি না, ওকে, মে বোলতা আমি জানতাম না, আই ডিডন্ট নো, 1 April 2020 হমকো নেই মালুম থা জুম, 1 April কো মেনে খোজা, দোস্ত নে বতায়া, 2 ঘন্টা सीखने में लगा, अगले दिन जूम का मीटिंग, पहला मीटिंग हुआ, उसके बाद लाइन लगा दिया हम लोगों ने। कितना दिन लगा सीखते सीखते, करते करते सीख गए। लेकिन एक्सक्यूज बना ले कोनो दिन अपनी रिच हबे ना। अमीर बनने का सबसे बड़ा रीजन है कंप्लीट रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हुए। अगर आपको बिना अमीर बने काम चल रहा है, आपका गाड़ी चल रहा है, चोलचे कोनो टेंशन नहीं, तले करो, তাহলে করুন, গাড়ি আসবে না আপনার, 1 লাখ টাকা 5 লাখ টাকা আসবে না। দেখি লোক কম্প্রোমাইজ কর লেতা হ্যায়, লোক কম্প্রোমাইজ কর লেতা হ্যায়। ইয়াদ রাখিয়েগা, জুম ইতনা ইজি হ্যায়, অভি দেখি জিতনা লড়কা লোক বাচ্চা লোক হ্যায় সরি, উন লোক কা সারা এডুকেশন জুম পে হো রাহা হ্যায়, মা বাপ নেই জানতে, বাচ্চা লোক জুম জানতা হ্যায়, লেকিন হ্যায় না, জেসে আপকো মালুম পড়েগা, আপকা স্কুল বোলেগা বাচ্চা, आपका बच्चा का ऑनलाइन क्लास जूम पे होगा, ठीक आप सीख जाएंगे। आपको पता है व्हाट इज द मिडिल क्लास मेंटेलिटी? यू नो ना मिडिल क्लास, मिडिल क्लास, चंदन दा किसको बोलते हैं मिडिल क्लास? जो समझते कि जिंदगी बिताते हैं सर। ये देखिए, एक होता है लोअर क्लास, देखिए एक होता है लोअर क्लास, एक होता है मिडिल क्लास, एक होता है अपर क्लास, यही ना, और फिर हो गया डबल अपर क्लास और सुपर रिच। तो देखिए मिडिल क्लास को आजकल बोलते हैं जो 1 लाख 2 लाख 3 लाख रुपए कमाता है, 2-3 लाख रुपए, नहीं आजकल तो उसको भी मिडिल क्लास, जो 5 लाख कमाता है उसको बोलते हैं मिडिल क्लास, अदरवाइज हम लोग लोअर क्लास में ही है, बिलो 5 लाख आप बोलो हम लोअर क्लास में, हाँ, और मिडिल क्लास में आना है, उसके बाद तो रिच क्लास तो आएगा जब करोड़ रुपया कमाएंगे, ठीक है ना। मिडिल क्लास मेंटेलिटी क्या है दोस्तों? चंदन दा एक सेकंड, तुम्हें कथा बोल, मैं एक अर्जेंट कर लीजिए, ठीक ठीक कथा बोल, ठीक, हेलो।
फ्रेंड्स आज के আমাদের যে প্রোগ্রাম হচ্ছে এখনো যাদের কাছে এই অপরচুনিটিটা যারা মিস করলেন তারা বুঝতেই পারছেন কি মিস করলেন অর্থাৎ এভরিডে মিটিং কিন্তু খুব ইম্পর্টেন্ট হ্যাঁ স্যার ওভার টু ইউ আচ্ছা সরি আই এম ব্যাক হ্যাঁ সো দেখে মিডল ক্লাস वाला क्या करता है अपना बच्चा का ट्यूशन के लिए एजुकेशन के लिए पैसा खर्चा करता है और जानते हैं कि মানুষ করতে হবে কম্পিউটার ट्यूशन देवे টাকা खर्चा করবে निजे निजे को एजुकेट करने के लिए पैसा खर्चा नहीं करता है। बच्चा तो ऊपर में मिडिल क्लास वो कहीं से भी पैसा ले आएगा मिडिल क्लास बोलिए लोअर क्लास बोलिए उसको एजुकेशन उसको मालूम है उसको एजुकेशन देना जरूरी है वरना उसका ग्रोथ नहीं होगा लाइफ में लेकिन खुद को एजुकेशन लेने के लिए वो एक पैसा खर्चा नहीं करता है एक मिनट टाइम खर्चा नहीं करता है उसका प्रोग्रेस नहीं होता है जो स्टेटस है उसी स्टेटस में जीता है उसी में मर जाता है अरे कौन सा दिन आएगा जब आप बोलेंगे हमारा बच्चा लोग एक मर्सिडीज गाड़ी में बैठ के स्कूल जाएगा कभी सोचा आपने हमारा बच्चा लोग गाड़ी में स्कूल जाएगा और गाड़ी के बाद लग्जरी गाड़ी में जाएगा और हम अपना फैमिली को लेके सिंगापुर मलेशिया अपना पैसा देके घूमने जाएंगे मोदी के तो घुमाते हैं चलो फ्री वाला है कभी सोचा आपने कि हम टिकट कटा के मैं मेरा वाइफ या मेरा वाइफ मेरा हस्बैंड मेरा दो बच्चा या एक बच्चा हम लोग टिकट कटा के सिंगापुर और मलेशिया और बैंकॉक सब घूम के आएंगे अपना जेब से सोचा आपने खर्च खर्च करने का सोचिए तभी कमाने का सोचेंगे जब आप खर्चा बढ़ाएंगे तो कमाई बढ़ेगा अभी वो जमाना नहीं रहा राइट तो दोस्तों यही बोलूंगा बड़ा सोचिए ऑनलाइन सोचिए दो बात तीसरा मैं आपको लास्ट में नो डाउट एक सिस्टम बताना चाहता हूं सिस्टम को बनाना पड़ेगा देखिए जो लोग यहाँ पे आज मोदी के लीडर्स की बात करूंगा जो आज 5 लाख 10 लाख 20 लाख एंड मोर में चला गया उन लोगों ने 5 साल बहुत काम किया बहुत काम किया उन लोगों ने जी जान लगा के काम किया है पूरा ताकत लाया काम किया है देखिए आपको आप बोलते हैं दादा हम आगे कतो दिन खाटते हो मुझे हार्डवर्क कितने दिन करना पड़ेगा आपको तब तक हार्डवर्क करना पड़ेगा जब तक आपको ये नहीं लगे कि आज मैं हार्डवर्क नहीं करूंगा तो भी मेरा लंबा पैसा आएगा तब तक हार्डवर्क जिस दिन हार्डवर्क किए बिना आपका मंथली चेक 5 लाख आ रहा है उस दिन हार्डवर्क मत करिए चलेगा तब तक हार्डवर्क करना पड़ेगा और उसको आपको 3 साल में करना है 5 साल में करना है 8 साल में करना है 10 साल में करना है सचिन तेंदुलकर ये सोच ही के आया था मैं जिंदगी भर क्रिकेट ही खेलूंगा और यहीं से जो करना करूंगा दूसरा कुछ मेरे लाइफ में नहीं है तो अगर आप ये बोलेंगे कि मैं नेटवर्क ही करूंगा मोदी केयर का दूसरा कुछ मेरे लाइफ में नहीं है जो भी कमाऊंगा जितना भी कमाऊंगा कमाता जाऊंगा बढ़ाता जाऊंगा चैंपियन बन के निकलूंगा लेकिन मोदी केयर अगर आपने ये बिलीफ लगा दिया देखो लोग खूब रिस्क ना ना रिस्क ले बोना खूब बिस्टीट रिस्क ना ले को दिन इनकम आसबे ना अच्छा जी बताओ जो हवाई जहाज है प्लेन प्लेन चंदन दा तुम तो प्लेन में बैठे है ना बहुत बार बैठे अभी का एकदम अच्छा मुझे बताओ प्लेन अगर एयरपोर्ट पे खड़ा है या हवा में उड़ रहा है रिस्क कहां पर है प्लेन का हवा में और एयरपोर्ट में खड़ा है तो कोई रिस्क नहीं उस प्लेन का कोई वैल्यू भी नहीं जो उड़ता नहीं है एकदम जो प्लेन उड़ता नहीं है उसका वैल्यू है नहीं वो तो कचरा बन जाएगा उसका कोई जो प्लेन आकाश में उड़ रहा होता है वही खूबसूरत लग रहा होता है देखो जाची हमारे ऊपर से जाचे हवाई जहाज जाचे बच्चों देखता है ना ठीक है ना तो अगर आप रिस्क नहीं लेगा और जिंदगी में खाली पार्किंग करके रखा हुआ है लाइफ को एयरपोर्ट की तरह एयरपोर्ट में पार्क कर रखा है और बेचे अच्छे बेचे होले हो की करे रिस्क लो अपना जिंदगी बदलो अपने परिवार का जिंदगी बदलो अपने डाउनलाइन का जिंदगी बदलो 10 आदमी का लाइफ तो बदलो अरे यार मरते मरते तो कुछ करके जाएंगे जो आदमी कुछ नहीं किया और सोचिए वो मर गया वो लोगों की किसी को घर उसका घर का बगल वाला घर में मालूम नहीं पड़ेगा वो मर गया ऐसा काम करो कि आप जब देखो आदमी तो हर कोई मरेगा जब मरे तो हल्ला हो जाए मार्केट क्यों
उसे बोलते ना जेते जेते उसाला बड़ो काज करे गेछे। दोस्तों आइए चलिए मैं आपको छोटा सा पीपीटी दिखाता हूँ। चंदन दा आमी कतो 7:20 साढ़े सात तक है सर, 7:30 तक तो खेचते हैं, मेरा आज को अनेक मीटिंग आज बस। स्क्रीन दिख रहा है चंदन दा? हाँ देख, हाँ ठीक है, इसके लिए आइए आगे बात करते हैं। इफ यू वॉन्ट फाइनेंशियल फ्रीडम देन यू वर्क योर वर्क मस्ट गिव यू दिस फोर थिंग। हम लोग बात करते हैं ना फाइनेंशियल फ्रीडम, आजादी आजादी आजादी। अरे आजादी कैसे मिलेगा? देखिए आज हम फाइनेंशियल फ्रीडम को डिफाइन करते हैं। व्हेन योर इनकम इज मोर देन योर एक्सपेंस एंड गिविंग यू सरप्लस इनकम, दैट इज द फर्स्ट साइन ऑफ फाइनेंशियल फ्रीडम। कि जब मेरा इनकम मेरे खर्चे से कहीं ज्यादा है, हर महीने मेरे पास बहुत सारा पैसा बच जा रहा है, पूरा खर्चा नहीं कर पा रहा, दैट इज फर्स्ट साइन ऑफ फाइनेंशियल फ्रीडम। नंबर टू, यू कैन इंक्रीज योर इनकम व्हेन एवर यू वॉन्ट। यानी आपका आज प्लान करेंगे तो 3 महीने में और 6 महीने अपना इनकम को बढ़ाने सकता है। एक नौकरी वाला नहीं बढ़ाने सकता, जो जॉब कर रहा होता है उसको तो ये भी नहीं पता 1 साल बाद मेरा महीना बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा। और अभी तो कोविड टाइम में दूसरा ही खेला है, उसको ये नहीं पता महीना पाबो कि ना, बढ़ने का छोड़ दो, महीना पाबो कि नहीं डर लोग जाने ना यार, फाइनेंशियल फ्रीडम तो भूले जाए। ठीक है ना, तो यू कैन इंक्रीज योर इनकम व्हेन एवर यू वॉन्ट। आप चाहो तो अपना इनकम हर साल डबल कर सकते हो। Your income can grow exponentially, means आपका इनकम 10,000 से 20 नहीं होगा, 10 से 50। देखिए जैसे ही आपका, मैं बता रहा हूँ, आपका जब एक एलपीबी लेक बनता है, खाली एक एलपीबी लेक, और आप बनते हैं सीनियर डायरेक्टर, आपका इनकम 10 से 15 जा रहा है, 10 12 14 15 से ज्यादा इनकम नहीं होता है। जैसे ही आपका 2 एलपीबी लेक आता है, आपका सीधा इनकम 30, 35, 40 पहुंच जाता है सीधा। एक और एलपीबी इनकम 40,000, यानी बंदा 10,000 से जंप मारता है 40,000। इसको बोलते हैं एक्सपोनेंशियल ग्रोथ। कोई सैलरी 10,000 से 40,000 में नहीं बढ़ता, 5 साल में भी नहीं बढ़ता, समझे मेरी बात? सो योर इनकम ग्रोथ एक्सपोनेंशियली एंड आफ्टर फ्यू ईयर्स योर वर्क विल शुड बी एबल टू गिव यू पैसिव इनकम। देखो सारा मजा तभी है जब आप काम भी नहीं करो और आपके घर में पैसा है। चंदन अगर आप अगर छुट्टी में चले जाओ 1 महीने का, आपका इनकम गिरेगा? नहीं सर, इनकम आ जाएगा पक्का, गारंटेड एकदम। क्या बात है, बताओ क्या पैसिव इनकम बताया चंदन चैटर्जी ने। तो आप लोगों को चंदन दा की तरह पैसिव इनकम बनाना है। 1 मास घूरते जाओ हमारे इनकम का कोनो टेंशन ही नहीं। 1 मास को 3 मास जो घूर काज करो ना, कोनो टेंशन नहीं। 1 साल नहीं काम करेंगे तो भी मेरा इनकम आता रहेगा, उसको बोलते हैं पैसे। ठीक है, नेटवर्क मार्केटिंग बिजनेस कैन गिव यू ऑल द 4 फीचर्स दैट आर रिक्वायर्ड फॉर पैसिव इनकम एंड फाइनेंशियल फ्रीडम। नेटवर्क मार्केटिंग बिजनेस में वो चार पॉइंट है जो आपको फाइनेंशियल फ्रीडम बनाता है, चारों पॉइंट पूरा करता है नेटवर्क मार्केटिंग। सी याद रखिएगा, देर इज नो सीक्रेट टू सक्सेस, देर इज ऑलवेज सिस्टम टू सक्सेस। बोलते हैं सब सक्सेस का फॉर्मूला क्या है? सक्सेस का फॉर्मूला है सिस्टम डेवलप करो, सिस्टम में लगा दो, सिस्टम काम करेगा, धंधा होता रहे। ठीक है ना, कोई आदमी बीमार पड़ गया, नहीं गया मीटिंग में, नहीं गया मीटिंग होता रहेगा, मीटिंग चलता रहेगा, सिस्टम चलता रहेगा, पैसा आता रहेगा। इफ यू वॉन्ट मैसिव सक्सेस यू हैव टू मूव योर बिजनेस फ्रॉम पर्सन ड्रिवन टू सिस्टम ड्रिवन। पर्सन ड्रिवन मतलब सपोज एक डॉक्टर है, डॉक्टर बाबू है, बहुत दारुण नाम है प्रचुर, लेकिन जब तक डॉक्टर बाबू चेंबर में जाएगा नहीं, पेशेंट को देखेगा नहीं, तब तक उसका गाड़ी आगे नहीं चले। ठीक है, सोच करिए डॉक्टर ही बीमार हो गया और डॉक्टर को उसका डॉक्टर बोलता है तू भी 3 मास बेड तक उठ भी रहा, डॉक्टर तो आदमी है तो 3 मास की डॉक्टर है इनकम होवे? अपनी की बोलचे बुढ़ो डॉक्टर, नाम करो डॉक्टर, इनकम होगा उसका? नहीं होगा। लेकिन सपोज करिए डॉक्टर ने एक डिस्पेंसरी खोल दिया जहाँ पे 10 डॉक्टर बैठता है, जहाँ पे दांत का डॉक्टर, हार्ट का पेशेंट सब आके चलता है। अभी वो डिस्पेंसरी का मैनेजर है, सिस्टम सेट कर दिया है,
अभी डॉक्टर नहीं भी आएगा डिस्पेंसरी चलेगा पैसा आएगा, तो सिस्टम काम करता है। अब समझे, पर्सन ड्रिवन से सिस्टम ड्रिवन में आइए, और नेटवर्क मार्केटिंग इज नॉट पर्सन ड्रिवन, नेटवर्क मार्केटिंग इज सिस्टम ड्रिवन। व्हाट इज एमएमए? एमएमए इज नथिंग बट अ सिस्टम। आपको पता है मंडे 8 मीटिंग होवे, सैटरडे 8 मीटिंग होवे, मीटिंग होवे, आप लोग को आगे बिठा दीजिए, आपका अप्लाई आए चाहे नहीं आए, डाउनलाइन आए चाहे नहीं आए, मीटिंग होवे, राइट। सिस्टम को डेवलप करिए अगर बड़ा पैसा कमाना है, करोड़पति बनना है तो। ओके, पावर ऑफ 596, भालो करे सुनून, भालो करे देखो दोस्तों, आंख खोलिए, दिमाग खोलिए, दिल को खोलिए। आज मैं आपको ये, मैं फर्स्ट टाइम ही लॉन्च कर रहा हूं बॉस, टीम एमए का लीडर के बीच में, 596 सिस्टम। जिसको 1 लाख नहीं कमाना उसको काइंडली ओवर देखे ना, एक पीछू घूरते चलेगा। जो 1 लाख कमाना नहीं चाहता है वो जरा ये प्रोग्राम को नहीं देखे, वो थोड़ा 15 मिनट के लिए मीटिंग से बाहर चला जाए, ठीक है? क्योंकि वो उसको देखा और करा तो उसको तो इनकम भागना शुरू हो जाए। ये देखे ने बे, जो बुझे जाबे, जो स्टार्ट करे देवे, जे मेने ने बे, और तो टाका ही टाका, टाका भर्ती हो जाए। और तो आइए 596 को डिफाइन करते हैं। 5 stands for 5 steps to success. 5 steps to success. ये आपको मालूम है लेकिन आपको इसका सिस्टम बनाना पड़ेगा। What is 5 steps? 5 steps का स्टेप नंबर 1 है मोस्ट बेसिक थिंग, जो 90% लोग नहीं करता है। सब सुनता है करता नहीं है, गुरु नहीं करता है। मैं आपको गारंटी दे सकता हूं, यहाँ पे 167 पीपल है, उसमें 100 पीपल कम से कम लिस्ट बिल्डिंग नहीं किया है, किया तो 5-10 नाम लिख रखा है खाली, बस। लिस्ट बिल्डिंग जब तक आप नहीं करेंगे, जब तक आपको, अगर आपको 25,000 कमाना है 100 आदमी का लिस्ट लिखी है, अगर आपको 1 लाख कमाना है 300 आदमी का लिस्ट लिखी है, अगर आपको 1 करोड़ कमाना है 500 आदमी का लिस्ट लिखी है। लिस्ट बनाना पड़ेगा, लिस्ट बनाने के लिए दिमाग लगाना पड़ेगा, लिस्ट बनाने के लिए लोग से बात करना पड़ेगा, लिस्ट बनाने के लिए दोस्ती करनी पड़ेगी, लिस्ट बनाने के लिए क्लब देते हो, लिस्ट बनाने के लिए अड्डा बेसी मारते हो, जो तो लोग संगे मीस में ना हो तो लिस्ट बनते अपने बनाते, क्योंकि लिस्ट बिल्डिंग होगा। अच्छा, सिलेक्शन का बात करते हैं हम लोग, एक आदमी का नाम ही 10 है, वो क्या सिलेक्शन करेगा? जिसका लिस्ट में 10 ही नाम है वो क्या सिलेक्शन करेगा? आपका लिस्ट में अगर 200 नाम है, 300 नाम है, तो आप 10 आदमी का 20 आदमी का सिलेक्शन कर सकते हैं। अमी काके डाल दो चंदन, कोई है ना ये दाग लगा रहा है बीच बीच में, देखे आप? Somebody is doing this. किसी का तुम्हारा सिस्टम में गड़बड़ है, वो यहाँ पे देखो काली से लिख रहा है। भाई मत करो भाई, डोंट सी स्क्रीन पे हाथ मत दीजिए कोई भी प्लीज, अपना मोबाइल पे या लैपटॉप पे। सो स्टेप नंबर 1 है लिस्ट बिल्डिंग एंड सिलेक्शन। कितना भी बड़ा लीडर हो, लिस्ट बिल्डिंग जदि करबेन ना, जदि 200-300 नाम लिखबेन ना, जदि एटा ड्राइव देबेन ना, आपनार बड़ो इनकम आसबे ना। लिस्ट बिल्डिंग और सिलेक्शन करेंगे। सिलेक्शन के बाद जो सेकंड मोस्ट इंपोर्टेंट है, जिसमें चंदन चटर्जी इज फैंटास्टिक, अप्रोचिंग पीपल। अप्रोचिंग पीपल, आप डेली बेसिस से जब अप्रोच करोगे, यानी आपको इनवाइट करना सीखना पड़ेगा, फोन करना सीखना पड़ेगा, बात करना सीखना पड़ेगा, उससे अपॉइंटमेंट लेना पड़ेगा। वन टू वन लीजिए, अपलाइन से मिलवाइए, कोई बिजनेस अपॉर्चुनिटी मीटिंग में लाइए, कोई सैटरडे का सक्सेस सेमिनार में लाइए, वो जहां पर भी लाइए उसको प्रोडक्ट दिखाइए, उसको डेमो दिखाइए, उसको डायरेक्ट सेलिंग का वीडियो भेजिए, लेकिन आपको एक आदमी को कॉन्टेक्ट करना पड़ेगा। लिस्ट में नाम होने से धंधा नहीं होगा, उसको हम लोग बोलते हैं जो लिस्ट में नाम है उसका नाम है सस्पेक्ट, एस सस्पेक्ट। सस्पेक्ट के बंगले की बोल बे चंदुंदा, सस्पेक्ट ऐसा कि वो सस्पेक्ट है। हाँ सस्पेक्ट ही है वो, बंगला तो क्यों भी जानी ना सर, तुम्ही जाने तो हमें क्यों करे जानते बस। ओके, तो सस्पेक्ट लोग बुझेगे चे माने है ना? हाँ बुझेगे सस्पेक्ट, वो प्रोस्पेक्ट नहीं है, मतलब अभी सस्पेक्ट है एकदम। आप जब उससे बात करता है, कांटेक्ट करता है, कोई मीटिंग में लाता है,
कोई डेमो दिखाता है, कोई उसको प्रोडक्ट देता है उसको आप, उसके बाद वो बनता है प्रोस्पेक्ट, उसको बोलते हैं प्रोस्पेक्टिंग। 5 लोग को डेली प्रोस्पेक्टिंग मिनिमम करना चाहिए अगर आपको डिसेंट काम करना है। अगर आप 10 घंटा नौकरी करते हैं, 8 घंटा 9 घंटा आपके पास 1 घंटा है तो आपको 1 प्रोस्पेक्टिंग डेली करना चाहिए। अगर आपके पास 4 घंटा है तो आपको 5 प्रोस्पेक्टिंग डेली करना चाहिए। अगर आपके पास 10 घंटा है तो आपको 10 प्रोस्पेक्टिंग डेली करना चाहिए। 1 घंटा है 1 प्रोस्पेक्टिंग, 4 से 5 घंटा है 5 प्रोस्पेक्टिंग, और होल डे है यानी सारा दिन है, फुल टाइम है 10 प्रोस्पेक्टिंग। अग्रीड? सारा गेम है जितना प्रोस्पेक्ट करने में, अप्रोच करने में, इनवाइट करने में स्मार्ट बन जाएंगे। देखिए अभी तो मैं आपको इनविटेशन ट्रेनिंग नहीं दे रहा, तो मैं खाली आपको 5-9-6 का सिस्टम बता रहा हूं। इसके ऊपर हम लोग पूरा वर्कशॉप कर सकते हैं सारा दिन का, की करे कथा बोलबो, की करे हैंडल करबो, की करे इनवाइट करबो, की करे थ्री बोल करबो, कत बार करबो, ना बोलले की बोलबो, ये बोलले की बोलबो, सब सब सीखते हो। तीसरा आता है शेयरिंग द अपॉर्चुनिटी। भाई एक्टर लोग के बिजनेस प्रेजेंटेशन दिखाते हो, परिवर्तन दिखाते हो, विद द डेमो दिखाते हो, अपॉर्चुनिटी शेयर करते हो, कुछ करना नहीं, राइट? सो अभी अपॉइंट शेयर 1-to-1 होता है, BOM होता है, परिवर्तन होता है, अपलाइन का होता है, कंपनी का होता है, बहुत सा हो रहा है। चौथा है फॉलो थ्रू एंड सेल्स। देखो आप जितना भी लोग को इनवाइट करके लेके आओ, अगर उसको 4 से 5 बार फॉलोअप नहीं करेंगे, चंदन तो आपने कितना बार फॉलोअप किया होगा राजा साहब को और विमल दा को और सुजाता धर को? सर वो तो काफी सारा, राजा को तो बहुत बहुत बार उसको कॉन्टेक्ट करना पड़ा, काय करना पड़ा, काय छोड़ा नहीं यार, वो तो टारगेटेड था ना, टारगेटेड था, समझे मेरे बात क्या बोला वो? आप अपना प्रोस्पेक्ट को टारगेट बनाइए, वो टारगेट है, टारगेट को जितना अच्छा टारगेट है उतना ज्यादा फॉलो करता है। जितना बड़ा टारगेट है, जितना बड़ा लीडर है, जितना फैंटास्टिक लीडर है, उतना ज्यादा बार उसको आज नहीं कल नहीं अच्छा अगले महीने, अगले 3 महीने बाद 4 महीने बाद। मेरा जो छत्तीसगढ़ टीम है चंदन दा, उसको मैंने प्रोस्पेक्टिंग चालू किया, बोला हाँ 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 तो भलोबाशे हाँ हाँ किया, वो 1.5 साल निकाल दिया। ओ हमें साइट है अच्छी, पैसा तो अच्छी, अच्छा मैंने बोला डॉक्यूमेंट दे दे भाई, भेज रहा हूँ, वो भेज ही रहा है, वो 6 महीने से भेज ही रहा है डॉक्यूमेंट, बोला 1.5 साल तक वो नहीं माना, हम भी नहीं माना। कुछ ना कुछ तो गुड मॉर्निंग गुड इवनिंग हफ्ते में 10 दिन में जाएगा ही जाएगा, एक महीना में कुछ ना कुछ उसको कुछ ना कुछ तो जाएगा ही जाएगा। लेकिन जिस दिन मैंने छत्तीसगढ़ में लैंड किया, उस दिन फोन किया, बॉस मैं छत्तीसगढ़ आया हूँ, रायपुर आया हूँ, वो मिलने आ गया, वो डॉक्यूमेंट लेके आया। हमने नहीं बोला, बोला सर आप आई गए हैं तो आज मेरा डॉक्यूमेंट लेके मेरा चालू करा दीजिए, आज मैं मेरा LPP भी ले गए, ठीक है ना। 1.5 साल तक प्रोस्पेक्टिंग करना पड़ा, फॉलोअप करना पड़ा, फॉलोअप करना। तो दोस्तों फॉलोअप कब तक करना चाहिए? तब तक करिए जब तक मान नहीं जाए, छोड़ने का नहीं। जब तक नहीं जोड़ेंगे तब तक नहीं छोड़ेंगे, जब तक जोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। और अगेन टेल यू, चंदन चटर्जी इज वन ऑफ द बेस्ट लीडर इन फॉलोअप। उसका सक्सेस का रीजन ही है फॉलोअप, सिलेक्शन एंड फॉलोअप। और सिलेक्शन करके कभी किसी से मिला देगा, कभी किससे मिला देगा, कभी कहीं बिठा देगा, कभी कहीं बिठा देगा, सेट आदमी से। दानू चंदन दा प्राउड ऑफ यू एंड राइट टेक ऑफ फॉर द न्यू ज्वाइनिंग, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। देखो ये आप लोगों को बता दूं, आप लोग टीम में ज्वाइनिंग होता है, बहुत ज्वाइनिंग होता है, हुआ है, होगा, अनेक हो, लेकिन नया आदमी को कोई बताने वाला नहीं है, कोई उसको ABCD बोलने वाला नहीं है, कोई उसको ये नहीं बोलने वाला है, दो डेमो दिखाने वाला नहीं है, उसको रीपर्चेज बताने वाला नहीं है, उसको लॉयल्टी कराने वाला नहीं है, उसका लिस्ट बनाने वाला नहीं है। अगर आपने नया ज्वाइनी को Day 1 से पकड़ लिया, उसको भी 3 महीना लगेगा रेडी होने में, बच्चा है। अगर 3 महीना छोड़ दिया, उसका एक्सीडेंट हो जाएगा, वो और छोड़ देगा, तो लॉयल्टी भी 1-2 महीना करेगा फिर छोड़ देगा। याद रखिएगा, लोग लॉयल्टी के लिए बिजनेस में नहीं रहेगा, लोग बिजनेस में रहेगा बिजनेस करने के लिए। आप समझिए,
जो बिजनेस करेगा वो लॉयल्टी अपने आप करेगा, उसको बोलना नहीं हो, वो 12 महीना करेगा, वो जिंदगी भर करेगा। तो राइट टेक ऑफ ऑफ न्यू पीपल इज मोस्ट इंपॉर्टेंट। 9 core actions सिंपल है, खाली सुन लीजिए, बेसिक किछु करना नहीं। ये करना तो आचे, सुन के करिए, सुन के आप करता नहीं है। सब सब लोग अभी मुश्किल क्या है, सब सब जान गया है, सब जानी। हम क्या बोलता है दादा, हाँ सब जानी, पर मीटिंग होता ना दादा, वही तो हो सब जानी। अरे जानी दादा तुम्हें तो करो ना, तो लेकिन हाँ ना ओटा अलग। जब तक आप करते नहीं है ना, आप जानते ही नहीं। एक बार करके तो देखिए, चैलेंज तो लीजिए। आपकी जिंदगी एक एरोप्लेन है, आकाश में उड़ाई तो सही उसको, कि सड़ा देंगे एयरपोर्ट में खड़ा कर करके, ठीक है। क्या करना पड़ेगा, 1 presentation डेली करना पड़ेगा। ये पार्ट टाइम के लिए है, फुल टाइम के लिए ज्यादा करती, 5 presentation डेली कर दीजिएगा। 1 presentation डेली, लिस्ट में एक नाम डेली बनाने का है, डेली कनेक्टन हो तुम लोग संगे मेलजोल बढ़ाते हो, ठीक। 100% यूज करते हो, देखो निकाने प्रोडक्ट यूसेज हमारा बोलची ना, हमारा बोलची 100%। 100 माने 100। आपके घर में अगर मसाला बाहर से आ रहा है, फिनिश। आप बोलते हैं हमें 100 रुपये भी पड़छे, 100 रुपये बोलची ना, हमें 100% आपका 100% 50 रुपये भी होता है कि 70 रुपये भी होता है कि 100 होता है कि 500 होता है, लेकिन ईमानदारी वाला बात। अगर आप 2 रुपया बचाएंगे और मार्केट का साबुन लाएंगे, भूल जाइए जीबीडी, भूल जाइए 1 लाख, भूल जाइए गाड़ी, आप 2 रुपये का साबुन बचाइए। एक बार एक मीटिंग हो रहा था, ठीक है ना, मीटिंग में गांव में नेटवर्क कर लो, बहुत पुराना मीटिंग था। ओ ये मुश्किल है, यही प्रॉब्लम है, यही दाम बढ़ेगे छे, वही बढ़ेगे छे, वो हो गया है ना। मैंने बोला एक चीज बताया यार, तेरा दाम बढ़ गया, चलो बढ़ गया, मोदी ने दाम बढ़ा दिया। तो ना महीने का बजट कितना बढ़ गया, बोला सर 200 टका एक्स्ट्रा लग चाहिए। अच्छा 200 टका तुम्हारे मासे बढ़ेगे छे, कॉरेस्टा, ठीक। मुझे एक चीज बता, तुम यहाँ पे 200 रुपया बचाने आया है कि 20,000 रुपया कमाने आया, ये बता। अगर 200 कमाने आया है तब तो टेंशन कर, अगर तुम यहाँ से 25,000 50,000 कमाने आया तो 200 बचाने का झंडा छोड़ दे। आपको भी 5 रुपया 50 रुपया 200 रुपया बचाना है कि 50,000 से 1 लाख रुपया भी तुम्हें कार कमाना है। कार कमाना है तो डोंट वरी, मोदी के जो लाएगा उसी को खाएंगे, जो देगा वही यूज करेंगे, जो दाम में देगा उसी में लेंगे। ज्यादा दाम होगा बीवी भी ज्यादा होगा, बीवी भी ज्यादा होगा, चेक भी ज्यादा है, एकदम सोचा को था, ठीक है ना। 100% प्रोडक्ट यूज। अच्छा, वीकली मीटिंग में गेस्ट लाइन का मतलब है, देखो एक तो वीकली बिजनेस अपॉइंटमेंट मीटिंग होने मांगता है, टीम का अप्लायंस को करने मांगता है, ठीक है, और उसमें गेस्ट को भरने मांगता है। सर चंदन दा, आपको हर वीक में एक वीकली मीटिंग करना चाहिए, बिजनेस अपॉर्चुनिटी मीटिंग, फिक्स डे फिक्स टाइम, ठीक। और उसके अंदर में आपको सीरियसली सपोज करिए, आप बोलेंगे हर थर्सडे को हम 6 बजे करेंगे, मान के चलिए, तो हर थर्सडे चंदन दा मीटिंग करेंगे, सबको अपना गेस्ट को लेकर आना। आपको बता दूं, अभी आपका मीटिंग करते ही मेरा वेडनेसडे को 15 मिनट मेरा बिजनेस अपॉर्चुनिटी मीटिंग है, जो हर बुधवार को होता है, राइट। सो अपना वीकली मीटिंग अटेंड स्टार्ट करिए, ऑल प्रोग्राम अटेंड करिए। अगर आप ऑल प्रोग्राम अटेंड नहीं करेगा ना, देखिए एक सेकेंड सबीना सोचिए, राइट। तो देखिए ऐसे भी लोग हैं मेरी टीम में जो डेली का 4 मीटिंग अटेंड करता है, सुबह भी, दोपहर में, रात को भी। जितना मीटिंग प्रोग्राम में लगे रहेंगे और टीम को लगाते रहेंगे, उतना धंधा बढ़ता रहेगा। ये बिजनेस कुछ नहीं है, मीटिंग मीटिंग मीटिंग, बीच में थोड़ा ईटिंग करिए, बाद में मीटिंग मीटिंग, सुबह मीटिंग, दोपहर को मीटिंग। अभी देखिए मेरा आपको मीटिंग है, मेरा भी लाइन से मीटिंग है रात को 11 बजे तक, एंड आई लव इट। मीटिंग है बोल के जान है बॉस, नहीं तो कोई कुछ नहीं है लाइफ में। नहीं तो वो एयरपोर्ट में प्लेन खड़ा हुआ है, हिलता भी नहीं है, तो धक्का मार के भी नहीं चलेगा। उसके बाद में देखो, रीड रिकमेंडेड बुक्स एंड वॉच रिकमेंडेड वीडियोस डेली। रूल बना लीजिए, भरा हुआ है मार्केट, बांग्ला से आचे, इंग्लिश से आचे, हिंदी से आचे, मोटिवेशनल बुक्स है ना, शिव खेरा ले आइए, रिच डैड पुअर डैड ले आइए, जो किताब ले आइए,
15 मिनट किताब पढ़ना है और एक वीडियो देख के सोना है, नहीं तो सोने नहीं जाएंगे। रात को टीवी मत देखिए, न्यूज देखना बंद करिए, वीडियो देखना चालू करिए। तो न्यूज में कितना कोविड हुआ, कितना मरा, कितना गया, क्या रबड़ी देवी किया, क्या लालू यादव किया, वो देख ले किच्छू हवे ना। মমতা ব্যানার্জি কি করছে, মমতা ইয়ে করতে দিন, আপনার আমার কিছু করার নেই, আমরা ভোট দিয়ে দিচ্ছি বাস, এবার আমার আমার কিছু করার নেই। সো ভিডিও দেখিয়ে ডেলি, আপনার ইউটিউব মে মোটিভেশনাল ভিডিওস হ্যায়, মোদি করকে লিডার্স কা মোটিভেশনাল ভিডিওস হ্যায়, প্রোডাক্ট ভিডিওস হ্যায়, ভরা হুয়া হ্যায় ইউটিউব। আরে আপনি দেখতে পারবেন না এত ভিডিও আছে। পার্সোনালি একজনকে উইকলি স্পন্সর করতে হবে, আজকে একটা সিদ্ধান্ত নিন। अगर 1 लाख और 1 लाख से 10 लाख कमाना है तो हर हफ्ते एक डाउनलाइन में जरूर स्पॉन्सर करूंगा। अरे पूरा हफ्ता में आप 10 आदमी को बात नहीं करोगे और एक ज्वाइनिंग नहीं करोगे तो आप धंधा ही नहीं कर रहे। आप बताओ आप क्या करते हो ना दादा, एटा हमारा डाउनलाइन कर दे। वेरी गुड, डाउनलाइन कर दे। डाउनलाइन कुछ दिन बाद क्या बोलेगा, हमार डाउनलाइन कर दे। कुछ दिन का बोलोगे वो हमार डाउनलाइन कर देखे क्यों करे ना, सब बसे आज कि हमार डाउनलाइन कर दे। जो आप नहीं करेगा वो डाउनलाइन कभी नहीं करेगा। क्या दादा, वन काउंसलिंग मीट एवरी मंथ विथ योर एक्टिव अपलाइन टॉप लीडर। एक महीने में काउंसलिंग करिए, की होलो की होच्चे ना, आर की सीखते होवे, की राइट की रॉन्ग। काउंसलिंग ना होले किछु होय, मासे एकटा काउंसलिंग सेशन दरकार, अपलाइन भी देखो डाउनलाइन। एंड आपनाके वीके एकटा प्रोडक्ट यूजर बनाते हैं, একটা উইকলি জয়নিং, একটা উইকলি প্রোডাক্ট ইউজার, এর থেকে কম কাজ করা যায় না। ডান 7:25 হয়ে গেল, রাইট? আমি লাস্ট কিছু বলকে মিটিং খতম করুঙ্গা বস। 6 বিজনেস ভ্যালুস ভালো করে শুনে নিন। নেভার মেস উইথ পিপলস মানি ইগো এন্ড ফ্যামিলি। আপনি নেটওয়ার্কে প্রচুর লোক আসবে, আপনি বস সে লোক আ রে হ্যায়, মেল ফিমেল হাজবেন্ড ওয়াইফ বাবা মা বাচ্চা সব। किसी का पैसा बर्बाद मत करिए, किसी का पैसा वेस्ट मत कराइए, किसी का पैसा इन्वेस्ट मत कराइए। जबरदस्ती पैसा बर्बाद मत करिए, अप्लाई होके मिसगाइड मत करिए, किसी का ईगो हर्ट मत करिए। सबको राइट है अपने हिसाब से, ईगो हर्ट करबे ना, रूड बिहेवियर करबे ना। किसी का फैमिली डिस्टर्ब मत करिए, अगर ये किया आपका नेटवर्क डिस्टर्ब हो जाएगा, आपका करियर डिस्टर्ब हो जाएगा। नेवर टॉक नेगेटिव अबाउट अपलाइन कंपनी टीम डाउनलाइन, कभी डाउनलाइन से नेगेटिव बात नहीं करने। कभी नेगेटिव बात किया आपका पूरा काम किया वो जितना नेटवर्क बनाएगा वो जल के राख हो जाएगा। समझे आप, नेगेटिव टॉक से दूर हो जाएगी। कोई नेगेटिव बात करता है ना, बोले ना भाई हमारे तुम्हारे संगे चार खबाना तुमसे, ठीक। नो क्रेडिट नो अकाउंट बिटवीन अपलाइन डाउनलाइन, कोई पैसे का लेन देन मत रखिए अपलाइन डाउनलाइन। पैसे का लेन देन होगा, टाका दीते पारबेन ना, रिलेशन खराब होबे और नेटवर्क खराब हो जाएगा। की होय, लोग टाका लोग पैसा लेते हैं, एक बार आप बिलिंग कराता है, फिर वो पैसा रिटर्न नहीं कर पाता है, फिर वो आपका फोन नहीं उठाता है, फिर वो डेड हो जाता है, फिर छोड़ देता है। कोई अकाउंट नहीं होना चाहिए अपलाइन डाउनलाइन के बीच में। कोई भी क्रॉस लाइन से, आपको बहुत क्रॉस लाइन मिलेगा, उससे फालतू बात मत करिए, नेगेटिव बात मत करिए, हेल्दी बात करिए, हेलो हाय दोस्ती उतना ठीक है, लेकिन दोस्ती करना है तो अपलाइन से करिए, डाउनलाइन से करिए, क्रॉस लाइन से जरा दोस्ती ठीक नहीं है। ज्यादा क्या, बिल्कुल भी ठीक नहीं है। नेटवर्क मार्केटिंग में क्रॉस लाइन से बिजनेस गिरता है। जितना बिजनेस टूटता है, जितना नेटवर्क टूटता है, वो क्रॉस लाइन से टूटता है, ठीक। प्लीज कंसल्ट योर अपलाइन बिफोर डूइंग एनीथिंग फॉर द फर्स्ट टाइम। कोई भी नया काम अपलाइन से पूछे बिना नहीं करने का है। अरे पूछ लो ना अपलाइन से, ठीक है। एंड रेगुलर कम्युनिकेशन विद अपलाइन डाउनलाइन, जो करेगा वही आगे बढ़ेगा। रेगुलर कम्युनिकेशन है ना, रेगुलर कम्युनिकेशन विद अपलाइन एंड डाउनलाइन इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग। बेस्ट लीडर्स आर दोज लीडर्स जिसका अपलाइन से भी कम्युनिकेशन बढ़ जाए, डाउनलाइन से भी कम्युनिकेशन बढ़ जाए। तो आपको समझ में आया सिस्टम 596? আচ্ছা, ইসকো বলেন না দাদা, আমি 5টার মধ্যে 3টে করব, 6টার মধ্যে টাকা তো নিতেই হবে, 4টে মানবো, 2টো মানবো না। তো মানতে গেলে 5 পুরো মানতে হবে, 9 পুরো মানতে হবে, 6 পুরো মানতে হবে, নাহলে কিছু মানতে হবে।
बुझते मैंने चाहिए मानने का मतलब सक्सेस चाहिए तो पूरा 596 मानना, नहीं तो काम नहीं करेगा। लोग इसको जानता है, थोड़ा थोड़ा मानता है, पैसा नहीं आता है। आपको पता है लोग दादा हमार तो क्यों नेटवर्क हमारे तो मीटिंग डाउनलोड ढूंढे ही ना, ऑनलाइन डाउनलोड फोन ही तुलचे ना हमार, क्यों बिलिंग ही करचे ना, लॉयल्टी टाओ छेड़े दीचे, ज्वाइनिंग आसचे ना, क्यों? उसका गलती नहीं है, आपने 596 नहीं किया, ना खुद किया ना उससे कराया। गलती डाउनलाइन का नहीं है, गलती उस लीडर का है, उसने किया ही नहीं, सोचा ही नहीं, बड़ा सोचा ही नहीं, प्रैक्टिस किया ही नहीं, 596 किया ही नहीं। तो पावर ऑफ 596 सिस्टम, शेयर योर बिजनेस प्लान 1% 1% डेली। अगर 100 आदमी डेली ये करेगा तो आपका महीने में 300 हो जाएगा। देखिए अगर मान के चलिए आप 1% डेली का हैबिट बना लिया, धीरे धीरे आपके टीम में 100 आदमी आ गया, आ गया 100 आदमी, उसका हैबिट भी यही हो गया कि सिस्टम फॉलो कर रहा है 596। जब 100 आदमी डेली एक्टिविटीशन कर रहा है तो कितना हुआ, 100% डेली हो गया, ठीक है ना। सो नंबर ऑफ एंड इन वन मंथ हो गया 300, नंबर ऑफ सेल्स क्लोज को अगर आप पकड़ो, सॉरी ये हो गया 3000 ना, 300 नहीं हुआ, टाइपिंग मिस्टेक है, ये 3000 हो गया, ठीक है ना। 100 डेली मतलब 30 दिन में 30,000, 3000, ठीक है ना। एक सेकेंड, गलती कैसे, अगर आपका 3000 प्रेजेंटेशन हुआ टीम में और 30% क्लोजिंग हुआ तो 900 क्लोजिंग हुआ, 900 क्लोजिंग हुआ एकदम। और हम लोग उससे अगर 100 पीवी करा दिया यानी 5000 सेल, आपका 45,000 रुपीज का मंथली, 45 लाख का मंथली सेल हो गया, यानी 20 से 22 लाख बीवी, मिनिमम चेक आपका 2-3 लाख से ज्यादा हो जाए। क्यों हो जाएगा? अगर आपने 596 सिस्टम को अगले 3 साल के लिए पूरी ईमानदारी से ट्राई किया, याद रखिएगा एक बार आप सिस्टम सेटअप कर देंगे, आपका एक ही काम है, लोग उसमें बढ़ाते जाइएगा, जो तो लोग जुड़ते जावे सिस्टम है, और तो नेटवर्क बढ़ते थकबे, और तो चेक बढ़ते थकबे, उसका चेक भी बढ़ेगा आपका चेक। तो दोस्तों अंत में यही बोलूंगा, इंतजार करने वालों को उतना ही मिलता है जितना कोशिश करने वाले छोड़ देते हैं। अगर आप वेट कर रहे हैं तो आपको ना तो प्रोस्पेक्ट मिलेगा, ना आपको कुछ गाड़ी मिलेगा, ना आपको पैसा मिलेगा, मिलेगा कुछ मिल जाएगा, बच्चा कुछ है, हम लोग जो छोड़ देंगे आपको मिल जाएगा। जो आदमी को हमने छोड़ दिया, जो काम का नहीं, आपको ज्वाइन करेगा, आपका दिमाग खाएगा। सो दोस्तों 1 लाख रुपए पर मंथ 1 साल में कमाना है, 5 साल में करोड़पति बनना है, बड़ा सोच के साथ काम करिए, ऑनलाइन बिजनेस का एक्सपर्ट बनिए, वाईफाई कनेक्शन ठीक करिए, जूम को राइट करिए, अपलाइन का हाथ पकड़िए और 5 मिनट सिस्टम करके सफलता की तरफ आगे बढ़िए। आपको वो प्लेन बनना है जो आसमान की ऊंचाइयों पर उड़ेगा, वो एरोप्लेन नहीं बनना है जो एयरपोर्ट पे खड़ा होके सड़ जाएगा, जिसका कोई वैल्यू नहीं रहेगा। विद दिस थैंक यू सो मच चंदन दा।